यहाँ पे आपका अभी अगर बाय चांस रिजेक्टेड हो जाता तो बाद में फिर अप्लाई कर सकते हैं। मार्केट कार यस या एस नहीं ठीक है सर डॉट कॉम। हाँ तो आपको देखिएगा एक मेल मैंने भेज दिया है, वहाँ पर एक लिंक होगा, वहाँ पर आप क्लिक कर दीजिएगा तो आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगा। ठीक है आपको हाँ भेज दिया है। ठीक है ठीक है सर। ठीक है ये अप्लाई कर दिया, देखते हैं कि क्या होता है, इसका अप्रूव कैसे मुझे पता चलेगा? मेल में आएगा। ओके ठीक है यहाँ पे भी ऐड कर देना होगा सेट। साइड ऑफ राजेशन ठीक है। ओके रिलेशंस एंड स्पेलिंग ठीक है ना? हाँ सर। समिट थैंक्स फॉर अप्लाइंग टू शो नोसेस नॉन होस्ট ওয়েবসাইট। এক ঘন্টা যেটা করতে হবে আমি একবার কাট দিতে আপকো নেই তো আপকো আপ লোক তো মহান হ্যায় তো দেখেন ये भी आपका पराय रहेगा। ওখানে আমাদের একটা লিংক যায়, সেই লিংকটা এ করলে তুমি ব্রোশার ক্লিক করলে ব্রোশার পুরো পুরো ডিটেইলসটা পেয়ে যাবে। ঠিক আছে মহান ব্যক্তি সব মানে ডাউনলোড করে নিতে ক্লিক করে এক কোর্স আমরা লোক ফার্স্ট টাইম তো পহলে বার দেখানো বনতা হ্যায় দেখে না সবাই চলে বসছে। नाम दे दिया कि ओके हाँ फिर ये दिया टेक्स्ट 7 गेट कोड कोड लेने को क्या अच्छा मतलब कि सारा ऐड का अलग अलग कोड है सारा ऐड का अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कोड आप ले सकते हो। আমার ফোনে একটু চার্জ নেই, এখনই সুইচ অফ হয়ে যাবে। ঠিক আছে সৈকত স্যার বাড়ি ফিরে তোমাকে ডেকে নেবে, পড়তে যাবে। সৈকত স্যার বাড়ি ফিরে তোকে ডেকে নেবে, পড়তে যাবি সৈকত স্যারের কাছে, তোকে ডেকে নেবে। আমার এখনই সুইচ অফ হয়ে যাবে। ঠিক আছে চার্জ নেই, এখন ক্লাসে আছি, বেরোয়নি। মাও পড়ছে, মেয়েও পড়ছে, ক্লাস তো চার্জ দিন নাই তো চার্জার আছে তো কোথায় ওই যে ওটা ওটা ঢুকিয়ে দিন। सर एक तो टेक्स्ट में डाले साइड बार में, दूसरा अबाउट अस का पेज में भी। हाँ डाले हैं तो देखते हैं कि क्या कैसा होता है। एंड ओके नहीं कि हम जहाँ जहाँ वो कोड डालेंगे वहाँ वो ऐड आएगा। अगर हम वो कोड किसी पेज के बीच में अगर तीन हम दिए ऐड कोड दे सकते हो, एक पेज में तीन कोड अलाउड है। एक पेज में एक मैंने एक ही तरह का कोड एक ही तरह का ऐड एक ही कोड मतलब टेक्स्ट बैनर ऐड ये तीन और दो टाइप का होता है, एक लिंक इनिट होता है और टेक्स्ट और इमेज ऐड होता है। ये किस तरह का है? वही तो दिखा दे रहे मतलब तीन इमेज ऐड डाल सकते हैं। हाँ तीन इमेज ऐड नहीं तो तीन टेक्स्ट ऐड नहीं तो दो टेक्स्ट ऐड दो एक इमेज ऐड मतलब कॉम्बिनेशन करके टेक्स्ट एंड इमेज ऐड्स के बीच में तीन ठो और लिंक यूनिट तीन ठो। लिंक यूनिट जो होता है वो इमेज और इसमें नहीं आएगा लिंक वाइज आएगा। देखना इनका मंत्र में आने से वो छोटा छोटा तीन ठो नहीं दिखाता है वो लिंक यूनिट। ওই তো একটা কোডটা শুধু বসালাম, এবার এখানে দেখুন ওর সাইড বারে নিশ্চয়ই থাকবে, সাইড বারে এখানটায় আচ্ছা ইয়ে হাঁটা দেনা কটানো হবে ফর দ্য টাইমিং। দেখো ওই অ্যাড কা পজিশন লে লিয়া, দেখো यहां पे পজিশন লে লিয়া, यहां पे পজিশন লে লিয়া। আমি यहां पे अगर भगवान भगवान करे कि अगर आ गया आप इसको थोड़ा प्रमोशन स्टार्ट कर दो और ज्यादा से ज्यादा ये अगर ये यहाँ पे ऐड दिख रहा है इसको हटा देते हैं। अगर ऐड दिख रहा है तो ये आपका
मतलब एक सक्सेसफुल इवेंट रहेगा। सर साइन आउट कर लो सर। मतलब ये हो जाने का मतलब है कि यू आर गेटिंग अ सर सेव कैसे मेरे साइड में सेव है। যখন আপনার এই ওয়েবসাইট দিয়ে ও ভেরিফাই হয়ে যাবে তখন পার্টিকুলার ওর অনেক মানে ইউটিউবটা সেকেন্ডারি হয়ে যাবে। তখন ইউটিউব দিয়ে যখন অ্যাপ্রুভাল নিচ্ছে তখন হচ্ছে হোস্টেড অ্যাকাউন্ট, এখন অ্যাডসেন্সের উপরে লেখা আছে হোস্টেড অ্যাকাউন্ট, তখন হোস্টেড অ্যাকাউন্টটা সরে যাবে, ওটা ফুল অ্যাকাউন্ট হয়ে যাবে, মানে হোস্টেড অ্যাকাউন্ট যে ট্যাগটা ওটা সরে যাবে, সরে গেলে ওটা ফুল অ্যাকাউন্ট হয়ে যাবে। সাইটটা যদি অ্যাপ্রুভ হয়ে যায় এরপরে ও আরও পাঁচখানা সাইট ওর রয়েছে, ও পাঁচখানা সাইটে ও অ্যাড দিতে পারবে, ওকে আর অ্যাডসেন্স অ্যাপ্লাই করতে হবে না। ও অ্যাপস করলে আরো দশখানা ভিডিও চ্যানেল বানালে ও কোনো প্রবলেম নেই, হেডেক নেই। ভিডিও স্ট্রাইক খেলো, ভিডিও চ্যানেল উড়ে গেল, প্রবলেম নেই। তাহলে ওই ইউটিউবের যেগুলো ওর রয়েছে আর কি, মানে ওর যে চ্যানেলের ভিডিওগুলো আছে ওগুলো ওর সাইটে দিতে পারে, সেটাও দিতে পারে, সেটাও দিতে পারে, যে কোনো জায়গায় ব্লগেতে ও দিতে পারে, দিতে পারে, দিতে পারে, কিন্তু এটা ওই ওয়েবসাইটের বেসিসে অ্যাপ্রুভাল পাওয়া যায়। এই যে আমি যেটা প্রসেসটা দেখালাম এই প্রসেসটা মেইনলি হচ্ছে এটা, যেমন অ্যাড ইউনিট অ্যাড করেছি, যেমন একটা ইউনিট করে দিচ্ছি গুগল অ্যাডসেন্স খুলে আমি গেলাম ওই মাই অ্যাডসে, যাব মাই অ্যাডসে গিয়ে এখানে দেখুন আছে লিংক অ্যাড, ঠিক আছে, লিংক অ্যাড মে জানা, লিংক অ্যাড মে যাওগে তো রেসপন্সিবিলিটি লেনা, তো যাহা পে জো জায়গা মে লাগা না ও উসি বেস মে ও লে লেগা, ফ্লেক্সিবিলিটি ওয়াইজ ও লে লেতা হ্যায়, ঠিক হ্যায়। নাও জাস্ট আপকো ইয়ে কুছ চেঞ্জ নেই করনা হ্যায়, বাই ডিফল্ট রেনে রেনে দেনা হ্যায়, জাস্ট সেভ এন্ড কন্টিনিউ ও আছে। এক্সপেরিমেন্ট নাম্বার 2 দেখো ওহা পে জো অ্যাড দেখা না, ও জো তিনটো দেখ রাহা থা, ও ওয়ালা ওনলি লিংক অ্যাড সে ইউনিট লিখতে হবে, হ্যাঁ মানে আমি আমার জন্য মানে পাতা চলে আমার আমার ভেরি আমার বোঝার জন্য আমি এটা দিচ্ছি। অ্যাড ইউনিটস এর পর কি করলাম, লিংকে গেলাম, হ্যাঁ লিংকে গিয়ে চুজ করলাম, ক্যাটাগরিটা চুজ করলাম, লিংক অ্যাড ইউনিট করলাম, যে লিংকে গেলে কি লিখতে হয় এটা দেখুন, এরকম অনেকটা ইনকাম মান্থ ধরুন আমি করছি, দেখুন सर एक चीज और है, इसमें एडसेंस खोले एक वेबसाइट कॉपी करके आपका मान ओके एक यूनिट मैंने यहां पे लगा दिया। सर अपन तो सिग्नल इधर एक क्लस्टर है, तो ये दो कंप्यूटर की आप पढ़ दो ध्यान आप कर लीजिए, दरकार नहीं। यहां यूनिट एक दे दिया, एक यूनिट यहां पे लाइक फुटर एरिया में दे देते हैं, जो मैंने ये दे दिया एंड वो भी अपना पोजीशन में लेगा।
जैसे कि फर्स्ट वन जो मैंने ओपन किया था वो आपके ये इस टाइप का ऐड के लिए, और जो सेकंड जो मैंने किया था इस टाइप का, ये बोलता है आपका लिंक ऐड यूनिट, और ये आपका टेक्स्ट और इमेज ऐड, ये दो टाइप का होता है, जैसे कि ये देखा लिंक ऐड यूनिट टेक्स्ट ऐड यूनिट, এখানে গেলে আপনি পেয়ে যাবেন। যখন আপনি নিউ অ্যাড ইউনিট খুলবেন তখন ক্লিক করলে দেখুন যেটা বলছিলাম এই যে দেখুন এই রেকমেন্ডেড এটা এখানটা আপনি পেয়ে যাবেন। ঠিক আছে, এখান থেকে আমি চুজ করে দু ধরনের এই ছোট টাইপ হয়, একটা এই আপনার রেসপন্স ইউটিউব ছেলে পুলেদের কোন মানে আগে বাড়ার কোন ইচ্ছা নেই, খেলো দেখেননি আপনার সামনে ওই ইয়ে মেশিন ফাঁকা আছে, কাজ অ্যাসাইন করা আছে, উজ্জ্বল এবং এরা মোটামুটি মানে যাচ্ছে তাই, মানে একটা একটা নর্মাল ভাই তুই প্রেম কর যাই করো যাই করো তুই বাইরে কর, আমি ওটা কারো ইয়ে হার্ট করছি না, সেটা বাইরের ব্যাপার, ইহা পে পুরা মেরে কো কন্ট্রোল করনা পে মহত দিক্কত আ যা রহা হ্যায়, বহুত দিক্কত আ যা রহা হ্যায়, মতলব মানে স্ট্র্যাটেজি ভি নেই কর পা রহা হুঁ, মানে কোই ভি এক রিপ্লেসমেন্ট হোগা তো মানে ইমিডিয়েট রিপ্লেসমেন্ট কর দেতি, আর পুরো বোঝা যায় যে ওরা দিলো, আরে বাবা দেখো প্রেম ভাই আমি প্রেম করে বা বিয়ে বিয়ে করছি, প্রেমে পেমেন্ট নয়, প্রেমে আলাদা জিনিস, প্রেম করা মানে হচ্ছে কি ছেলে প্রেম করা বা এগুলোর জন্য আমি কোনো কিছু মানে মেইন হচ্ছে ওখানটাতে ইয়েতে ওখানে গান চালিয়ে দিয়ে দুজনে মিলে ওখানে বসে আছে ওয়্যারলেস মেশিন ইজ দেয়ার, মেয়েটিও খারাপ হয়ে যাচ্ছে, এখন বলছি না আমি বলছি না মানে কি এসব বেসিক্যালি কেয়ারলেস নিয়ে নিয়েছে, লাস্ট মান্থে পুরো ঝুলেছে আমিও থাকতে পারছি না, তোমরা আপ লোক যা বাইয়ে না আপ লোক যা বাইয়ে দেখা না উসে পেহলে সে ওহা পে খড়া হ্যায়, মানে প্রিয়াঙ্কা কোথাও লেকে ওহা পে ইয়ে কিয়া হ্যায় তো প্রিয়াঙ্কা কো মানে রেডি কর রহা হুঁ, প্রিয়াঙ্কা কো দুসরা কাম কে লিয়ে রেডি কর রহা হুঁ, মতলব ও ভিডিওস ইয়ে বগেরা ও বগেরা ও ঠিক আছে, মানে এখন ও কনফিডেন্স পেয়ে গেছে যে আমাদের এখানে কোনো ওর হার্মফুল হবে না, তো ওই জন্য ভিডিওটা ও ফ্লেক্সিবল দিচ্ছে, ও কোনো অসুবিধা না, ভিডিও চালে হ্যাঁ ও মোটামুটি চালবে, মেরা কোই দিক্কত নেই অ্যান্ড ফ্লেক্সিবল, এবং কি হচ্ছে কি ওই আবার ওই ঠাকুরমার মতো ওই ইয়ে নয়, আমার এখানে স্ট্যান্ডার্ডের জন্য ঠিক আছে, ওর গ্রুমিং বা এই পার্টটা কোনো অবদ্ধতা বা কিছু নেই, ও গ্রুমিং মেনটেন করে ফাইন হুইচ ইজ ফিট, নাও এবার ওকে আমি ওভাবে করে ওখানে পাঠিয়ে দিয়েছি, দমদমে পাঠিয়ে দিয়েছি স্টাডি, এখানে মেশিন ইয়ে হচ্ছে, কিন্তু এদের সমস্যা হচ্ছে যে যেটা হচ্ছে কি পুরো খাওয়া দাওয়া ওরা যেহেতু খাওয়া দাওয়া হেন তেন এগুলো পায়, মানে ও ওইভাবে করে রেখে দেয়, এবার ওর পিছনে সবগুলো জুড়ছে মহা সমস্যা, অসুবিধা কিছু নেই, যেটা দেখার সেটা হচ্ছে কি তার জন্য ওখানে ওখানে বসে গান চালিয়ে ওখানে আড্ডা মারছে, এখানে মেশিন রয়েছে এখানে সমস্ত কিছু রয়েছে, বাট দেয়ার ইজ নো ইয়ে শেখার যে জিনিসটা যে শেখার যে ওই মেয়েটাকে নিয়েছি হচ্ছে আমি মানে ট্রেনিং বা আমার স্যারেরই মেয়ে, আমার এক্স আমি স্যার বলি কিন্তু আমাকে স্যার বলে, মানে এখন ইয়ে আমার যে পুরনো স্যার আমি কালকেও আমাকে ফোন করেছে পাইন স্যার গুয়াহাটি থেকে, যে গুয়াহাটি বললো না ওহাঁ পে এনআইটি কে হেড জো হ্যায় এনআইটি কা লোকেশন হেড জো হ্যায় ও মেরা এক্স বস হ্যায়, সো হি মতলব হ্যাঁ তুই এখন আমাকে তো মানে গালাগালি করে, এখনো ওনার মেয়ে না ওটা হচ্ছে ওনার সেকেন্ডের মানে ওনার সেকেন্ড লেভেলের মেয়ে মানে আমার টিম লিডারের মেয়ে এনআইটির, তো নীতিশ দা করি আমি, তো আমি তো সেই হিসাবে রিকোয়েস্ট করাতে আমি ইন করিয়েছি তৈরি করার জন্য, ইয়ে এবার সঙ্গে তৈরির ইচ্ছা ইয়ে করে এর হালে ঢুকে গেছে,
लंच में जाएगा डेढ़ घंटा, एक घंटा से डेढ़ घंटा। मैं खा के मतलब मैं तो खाता हूँ, मतलब बहुत आराम से खाता हूँ, बहुत शकुन से मामी खावाटार আমার অন্য কোনো কিছু নেশা নেই। আমার ভাত তরকারি যেটা আছে আমি তৃপ্তি করে ভাই খাই, মানে অন্য অন্য কোনো ধরনের আমার কোনো নেশা আপনি পাবেন না, বিন্দু মাত্র আমার কোনো নেশা নেই। চা খাই এখন ফিলহাল, চা খাই কি হচ্ছে কি কারোর সাথে তো টাইম পাস করতে, আমি চায়ের সাথে টাইম পাস করি, আর বক বক তো লেগেই আছে তো গলাটাকে রেস্ট দিতে হয়, তো তার জন্য এমনি নিচে চা খাই। আর আমার কোনো ধরনের কোনো কোনো অভ্যাস আমার নেই নাও। এবার আমি খেয়ে ওরা দেখেছে আমি খাই আরাম খেয়ে, আবার ফল খাই, ফল খেয়ে তারপর উপরে এসে দেখি কি তাও আস নেই। আমি বারবার এদেরকে তৈরি করি যে ভাই আমার এখানের জন্য নয়, তুমি নিজেকে তৈরি করো যাতে করে অন্য ফার্দার, ওদের সামনেই বলি, ওরাও হয়তো অনেকবার শুনেছে যে আমার এখানে আমি কখনোই কাউকে যে এখানে থাক তাহলে তুমি কিছু শেখাতাম না। আমার এখানে প্রতিদিন আমি ছেলে তৈরি করছি, তো সেখানে আমার জন্য আমার ওগুলো কিছু লাগেই না, আমার কেউ না থাকলে বরঞ্চ আমার ভালো কাজ হয়, কিন্তু থাকাটাই হচ্ছে কি কারণ কি কেউ একজন সাপোর্টিং দরকার তার জন্য। এবার সেগুলো যদি প্রবলেম করে তো কি করবো, এখানে কোনো টার্গেট নেই, কোনো পার্টিকুলার শো থেকে চাচা মেছে কোনো এই কাজের জন্য এই কিচ্ছু করা হয় না, কিন্তু তার সত্ত্বেও পার্টিকুলার এইগুলো জিনিসগুলো করে। এইগুলো সবচেয়ে মিউজিক চালিয়ে মিউজিক শোন, তোরা হেডফোন আছে হেডফোন দিয়ে শোন, এগুলো আমাকে শুনতে হয়। এবার আমি আমি গিয়ে দেখলাম ওখান থেকে গানা চালাকে ইয়ে কালে, এবার এবার আবি আবি এক স্টুডেন্ট আয়েগা তো ক্যা সোচেগা বলো, মেরা উপর মে যায়গা না, মেরা এমপ্লয়ি তো মেরা উপর মে যায়গা না, আপ লোক ফ্রেন্ড হো, আপ লোক আবি ফ্যামিলি মেম্বার বন গিয়া মেরা, তো আপ লোক কে মতলব ও ইজ বেসিক্যালি ইজ ফাইন ইয়ে চলেগা, বাট জো নিউ হ্যায় সো উসকো তো ইয়ে নেই হ্যায় না, তো খারাপ সোচেগা। সো ওর গুন করছে আমি কি বলবো, কি বলা যাবে। আমি যাবার আগে ইয়ে যাওয়ার আগে তো রুমে এসে লক করে থাকতো, তারপর লকটা খুললাম, বাইরে থেকে বিভিন্ন ইঙ্গিত আসে, সেন্টার হেড পর্যন্ত আমাকে ডেকে ইয়ে করেছে এখানকার সেন্টার হেড। সারা কো বুলা কে মানে এসে কি মেরা ঘর মে রুম মে কোই ভি নেই আনা চাহিয়ে এক্সেপ্ট মেরা স্টুডেন্ট মেরা ক্লায়েন্টস, ও অফিসিয়াল মেল লেখা, মে অফিসিয়াল ইয়ে জানে সে পেহলে আপ মতলব হাল কেসা হ্যান্ড ইউ ক্যান আন্ডারস্ট্যান্ড মে কিস মুভমেন্ট মে রহতা হুম মতলব কেসা কেসা করকে ইয়ে রহতা হুম সোটা ইয়ে হলো। তারপরে কি হচ্ছে ওর হয়ে গেছে অন্য জায়গায়, ওটা ছেড়ে এখানটায় ও অ্যাপয়েন্টমেন্ট নিল, ঠিক আছে এখানে এখানে করলো, এবার এখানে ও এই তো আপকে এখানটায় ইয়ে করলো, এবার এখানটায় করে ও এবার আবার ইয়ে আবার কোর্সে ঢুকেছে, আমার কাছে জোঠো মানে কি বলবো মানে দুঃখের কথা, মানে আমাকে সিদে পে মানে এত, আর আমি হাড়ও হতে পারি না, মানে আমার এই একটা মহা আমার লাখ লাখ টাকা বেরিয়ে যায় হচ্ছে এই আমার এই ফালতুগিরির জন্য, মানে আমার প্রফিট থাকে না, কিন্তু আমি মানুষ এরকম কি করবো, আমি মানে চেঞ্জটা করবো কিভাবে। এ দেবী না জো আয়া ও কিসকে সাথ মতলব প্যার মে থা ইয়ে লফরা ইয়ে হ্যা না তেনা উসকা ডিটাচ হো গিয়া ডিমোটিভেটেড থা ইয়ে করেগা ও করেগা, ও মা আকে মেরে কো বোল রহা কি আপ কুছ করো কুছ এঙ্গেজ রহে, উসকো স্যালারি দেকে ইয়াহা পে অ্যাপন কিয়া আর ও ইয়ে এসে কর রহা, তো ক্যা করোগে বলো। अभी लड़का रखेंगे तो लड़का रख सकते हैं, लड़का का लड़का मेरा जो ये है अभी जो सिचुएशन है वो तो बेसिकली इन्वॉल्व विद द फीमेल के लिए ना, आप देखो ना वीडियो के लिए मैं क्या रखूँ, आप देखो मेरा जो अभी जो प्रेम बाजार का जो प्रेम जावर का जो प्रेम बाजार का जो प्रोडक्ट आएगा वो फोन कॉल के आपका सुनेगा ये उसका सुनेगा, जखन स्टूडेंट आसबे सेखाने शाइना सुनबे ना आरेकजन सुनबे টেকনিক্যাল পয়েন্ট অফ ভিউ, টেকনিক্যাল লড়কি কা পছন্দ হয় তো ওই ইসলিয়ে রাখনা হ্যায় লড়কা আর লড়কি মেরে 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 বিচ মে মে ক্যা হ্যায় দ্যাট ইজ দ্য থিংস, ক্যা বলোগে
ये मतलब खराब लगता है कि ये कैसे बोलूं मैं कि तुम ये ওটার সাথে মিশবে না সেরকম বলা যায় বলা যায় না এগুলো নিজেদের একটা কত রকম মানে চাপছি চাপছি তাও যদি লজ্জা না থাকে তাও যদি ভাই আমার কথা হচ্ছে কি তুই এটা ওয়ার্কিং প্লেসের মধ্যে সেটা সমস্যা সেটা সমস্যা এবার অন্যদেরও নজর পড়ছে না সমস্যাটা বুঝে ব্যাটা হচ্ছে নজর পড়ে প্রথম থেকে নজর পড়ে মানে হাতাহাতি মারামারি এসব ছেড়াছেড়ি এসব চলতেই থাকে এগুলো তো আলাদা ব্যাপার প্লাস এখন অন্য সেকশনস রয়েছে সেখানেও তো একটু মানে ইয়ে করে থাকার কথা মানে সেটাও ইয়ে হচ্ছে না তো আমরা ও একসাথে থাকবে বলে একে পর এক কোর্স করে নিয়ে যাচ্ছে মানে অ্যাটাচমেন্ট চলবে মাস্টার মধ্যে খালি ফরক এই কি ওয়েবসাইট বাকি তো পুরো সিস্টেম নেই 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 অনেক কিছু এক্সট্রা অনেক ডিফারেন্স অনেক এক্সট্রা ইমেল আপ জো এভার কা জো ইয়ে হ্যায় ইয়ে নেই হ্যায় ইমেল মার্কেটিং নেই হ্যায় অ্যাফিলিয়েট মার্কেটিং কা ডিটেইলস নেই হ্যায় আপকা দো সার্টিফিকেশন কা সেকশনস কা জো ট্রেনিং কা হ্যায় পিপিসি মে জো টাইম আপকো ইনভলভ হুয়া হোনা নেই হ্যায় ও সির্ফ আপকো রিড অনলি মোড মে ও দেখেগা অ্যাকাউন্ট কাইসে ক্রিয়েট হোতা হ্যায় ইয়ে কাইসে ক্রিয়েট হোতা হ্যায় উসকে বাদ অর কুছ নেই বহুত ফরক হ্যায় বহুত ফরক হ্যায় यहाँ पे देखो मैं क्या बोलूं ये वाला थोड़ा दर्जा खोल दो पहले तो एनी पर्सनल और क्या लिखूं बोलो और क्या लिखूं बोलो टीम मेंबर्स बोलते हैं और टीम मेंबर्स ही होते हैं पर्सनल रिलेशनशिप तो बोल मैं सब बोल पड़े सेटा तो सेटा बाहर देखे मैंने काज को चेयर कन्वर्सेशन शुड बी मेंटेन्ड आफ्टर ऑफिस आवर एंड आउट ऑफ द ऑफिस सबमिट टाइम प्लस All students should be communicated well. ये तो मेल कर दिए एक दिन आपको एक एक करके बैठा के सामने से डायरेक्टली communicated well and handled with care during any time. आप लड़की को लड़की को बोल सकते हैं एक आदमी जो भी हो ना सर तो उज्जवल को बोलते हैं आप बोल रहे हैं ना आप अपना जगह रखिए आप एक बार सर का जगह रहिए उसके बाद सेम चीज ना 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 सर एम्प्लॉय ये तो ठीक हम आपको बोलेंगे आपका उसके साथ रिलेशनशिप है हम सुने आप हमसे पूछिए ना कि कौन सुना है आप ऐसे मान लीजिए तो बोका बोका हो जाएगा फिर तो आप उसी का पसक करेंगे डायरेक्ट क्या आप ये ऐसे सोच रहे हैं आप गलत ऐसे बोल रहे हैं कुछ बात बोले कोई तरीका होता है ऐसे एक सब बात नहीं बोला जाता आप गलत हो वो गलत नहीं है तो हम अपनी भूल हो जाएगा वो भूल वो जेटा कर चुका है सो ये अलग है तो दैट इज द थिंग्स एनीवे चलो हम लोग जाते हैं तो आपका एक तो काम हो गया आई डोंट नो ये भगवान करे अगर अगर हो जाता है फैंटास्टिक नहीं होता है तो आपका जो भी मैंने पहले से इंस्ट्रक्शन दिया था 40 to 50 कंटेंट आपका साइट में रहना चाहिए
वो कंटेंट नॉट इमेज एंड वीडियो का पोस्ट 40 to 50 पोस्ट आपका रहना चाहिए विथ यूनिक कंटेंट. सेकेंड इज बेसिकली आपका वहाँ पे ट्रैफिक आना चाहिए. तो मैंने जो आपको इंस्ट्रक्शन दिया था, मान लो कि जॉब बेस डेस्क टेलीकॉलिंग का, बैक ऑफिस का, फ्रेशर जॉब्स, गवर्नमेंट जॉब्स, ऐसे दोगे तो बॉस लोग आएगा, विजिटर आएगा, वो थोड़ा सोशल मीडिया में शेयर कर दोगे. तो दूसरा का जॉब दे दो कि यहाँ पे जॉब खाली है, यहाँ पे जॉब खाली है, यहाँ पे जॉब खाली है. कॉपी करो मैंने शुद्ध ওই এরিয়া গুলো দিয়ে দিবেন, এই স্কোপ এই স্কোপ, কিন্তু ইউনিক কন্টেন্টটা থাকবে. ইউনিক কন্টেন্ট দিয়ে তার নিচে সোর্স গুলো দিয়ে দিবেন যে আপনাদের ভিজিটর এসে ও ইয়ে করতে পারে, ওই পেজে যাক, আমার কোনো অসুবিধা নেই. আচ্ছা, মানে কি ভিজিটর মেরা পেজ মে আকে ফির চল জায়ে, কোই দিক্কত নেই, আকে জানা, আকে জানা, তো মেরে কো ও ট্রাফিক মিল জায়েগা. তো ট্রাফিক মিলেগা তো ইয়ে আপকা ইয়ে অ্যাকাউন্ট স্যার, ও যে জারদে নিয়ে বলছি স্যার, ওই সব ওখানে তাহলে তো অ্যাড হয়ে গেল স্যার, তাহলে চলে লাভ হলো. সব সময় ওভাবে করে ভাববেন না. আপনাদের সমস্যাটা হচ্ছে ওই জায়গাটায় যে আপনারা অন্যের, আমি বলতে দিন, সেই জায়গাটায় আপনাদের মানে অন্যরা ইয়ে করছে, সেটাতে অন্যরা লাভ হবে, সেটাতে আপনারা চলে যান. এটা ওটা নয়, এই যে যখন ট্রাফিক নকরিতে যাবেন, নকরিতে আপনার বিজনেসের জন্য থরি বসে আছে, টাইমস অফ ইন্ডিয়া আপনার বিজনেসের জন্য থরি বসে আছে, এইভাবে করা যায়? হ্যাঁ যায়, তখন কপি করেছি অন্য কারো থেকে. আরে লিংকস তো, আপনি তো কন্টেন্ট আমি তুলতে বলছি না, নকরিতে যে অ্যাডটা পুরোটা দিতে বলছি না. ধরুন ব্যাক অফিসের জব অ্যাভেলেবল বলে এই জবের অ্যাড্রেস আমি আমার ভাষায় লিখলাম, লিখে যেখান থেকে পেয়েছি সেই লিংকটা আমি দিয়ে দিই. এবার যখনই সোশ্যাল মিডিয়ায় শেয়ার করবেন তখন দেখবে কি ইউ উইল গেট আ প্লেন্টি অফ থিংস, আপকো মিলা গেছে, আপকো মিলা ভিউয়ার. আচ্ছা, যখন সোশ্যাল মিডিয়া আমি শেয়ার করব, জাস্ট আমি কন্টেন্টটাই শেয়ার করব না, টোটাল সাইটটা সমেত শেয়ার করব? তো আপকো মানে আমার কন্টেন্ট সাইট সাইট সাইটের লিংকসটা শেয়ার করবেন? সেটা তো আমি ওই বুঝুন, আমি কি জিজ্ঞাসা করছি, ধরুন আমি নকরি থেকে ইনফরমেশন নিয়েছি বা টাইমস অফ ইন্ডিয়া থেকে নিয়েছি, আমি ওই নিজের ভাষায় লিখে আমি লাইভ দেখিয়ে দিচ্ছি ওই ওই টাইমস অফ ইন্ডিয়া বা নকরি নকরি লিংকটা আমি দিলাম তো, শেয়ার কা বাটন আছে ওখানে, শুনুন না, যে নকরি বা টাইমস অফ ইন্ডিয়া লিংকটা আমি দিলাম তো সাইটের মধ্যে, আমি যখন সোশ্যাল মিডিয়া শেয়ার করছি আমার ওয়েবসাইটটাই শেয়ার করে দিচ্ছি নাকি ওই জাস্ট ওই ব্লগ কন্টেন্ট? ও না, ওয়েবসাইট ব্লগস ব্লগের ওয়েবসাইটের লিংকটা. আচ্ছা, ডিফেন্ডার ওই যে দেখুন ডিফেন্ডার আটকাচ্ছে, তাহলে বন্ধ করে দি. আচ্ছা যাই হোক, এটা এটা গেল জব ভ্যাকেন্সি, জব ভ্যাকেন্সি ফর অ্যাকাউন্টেন্ট, দেখা অ্যাকাউন্টেন্ট ইন্টার্নশিপস এসে করে মানে ডিফারেন্ট ডিফারেন্ট পোস্ট দিয়া হ্যায়, দেখো ইয়াহ পে আয়েগা. আচ্ছা, অ্যাডমিন এক্সিকিউটিভ দেখো ইয়াহ পে কিয়া হ্যায় কেসা হ্যায় পুলি নাম্বার, এটা তো স্যার আমরা চাই, এটা স্যার এটা আছে, এটা আছে পুলি নাম্বার 1 পুরো. হ্যাঁ হ্যালো বল, পুলি নাম্বার 1 এ যখন জব ভ্যাকেন্সি একটা অপশন আছে, একদম ঠিক আছে, বাস আবার কি কেসে বিকেছি কোন অসুবিধা নেই, কোন অসুবিধা না, না কোন অসুবিধা, কোন অসুবিধা দেখো ভাই, মানে যে ইয়ে যে সেকশন হ্যায় ইয়ে মানে থোড়া বহুত ইনফরমেশন ডালা হ্যায় एंड उसके बाद मैंने फॉर्म भी डाल लगा दिया एंड मेरा ऐड भी चल रहा है. तो जब आएगा तो ट्रैफिक आएगा, यहाँ पे हो सकता है कि उसको सबमिट यू रिज्यूमे सुन के यहाँ पे लगे कि यहाँ पे रिज्यूमे सबमिट करना है, असल में ये ऐड है. अच्छा, ये इसमें क्लिक नहीं होगा? क्लिक होगा, क्लिक होने से मेरे कमाई आएगा, बैक लिंक पा जाएगा. एटा ऐड गूगल ऐड, ओ गूगल ऐड. आपको यही वाला ऐड कैसे मिला? वही तो जो आज फिट किया है आपने,
वो अप्रूव हो जाएगा तब आपका भी ऐड आएगा, ऐड आएगा तो यही ऐड आएगा सबमिट योर रिज्यूम। ये तो गूगल डिसाइड करता है, मेरे को इसमें नहीं है, ये गूगल दूसरा भी आ सकता है। बट गूगल क्या करता है, आपका पेज का जो यहाँ पे जॉब्स दिया है, सबमिट बटन यहाँ पे है, कंटेंट है, तो उसकी बेस में मैचिंग करके वो ऐड दिखाता है। काफी अच्छा आदमी सबमिट किया, क्लिक किया, खुश है तो आपको आप मेरा साइट में जो ऐड है जब तो उसमें क्लिक नहीं होगा तब तो हमको कुछ फायदा नहीं है, क्लिक होगा तब फायदा है। हमारे साइट तो कंटेंट लगबे দোকানে সাইটে তো কন্টেন্ট লাগবে ওর কটা কন্টেন্ট আছে ওর কটা কন্টেন্ট ওর চার পোস্ট আছে তারপরে तो ये क्या होता है कि ये प्रमोट हम लोग करते हैं, ठीक है ना। तो क्या होता है इसमें दो तरीके से हम लोग का, मैं तो अभी ये मैं जॉब ले रहा हूँ, नहीं ले रहा हूँ, बोधर हूँ, बोधर अरे बोधर राउडी मार्केटर में आप अगर यहाँ पे 50 अगर जॉब लगाते हो, ठीक है, ऐसा करके बनाते हो एंड यू प्रमोट इनटू थिंग्स, यू गेट अ प्लेंटी ऑफ ईमेल लिस्ट, ट्रैफिक ईमेल लिस्ट, रिज्यूम ही मिलेगा, प्रॉब्लम क्या है? अभी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, दिमाग आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अच्छा है सर। इंटरव्यू आप लोगे कि नहीं लोगे वो आपके ऊपर है, वो सिलेक्टेड हुआ कि नहीं हुआ वो पूछेगा, क्यों सिलेक्टेड नहीं हुआ, मैं तो क्वालिफाइड हूँ, ऐसा कोई पूछेगा? না না আমাদের জব সাইটে এটা ওইখানে আমি অন্যদের আর শেয়ারই করছি না, আমারটাই করাচ্ছি, আমার এখানেই আসছে, এখানে অ্যাপ্লাই করছে আর কি, এটার জন্য অ্যাপ্লাই করছে। ইসকা যে আছে সাইট হ্যায়, ये जॉब साइट है, मतलब इसका एजुकेशन साइट है। আমি ব্যাক জব ভ্যাকেন্সি ক্রিয়েট করেছি। হ্যাঁ, আদৌ তো নেই। না, আমি বলছি এটা আপনি ক্রিয়েট করেছেন তো। আমি ক্রিয়েট করেছি। এই জবগুলো আপনি দিচ্ছেন? আমি আমি দে রহে নেই, দে ফেক চিজ है, हमको ट्रैफिक से मतलब है। ओ আমি अकाउंटेंट थोड़ी नहीं छी। आके एक बार क्लिक तो किया ना यहां पे, जो ऐड वहां पे क्लिक किया ना, हमको तो वही चाहिए क्लिक, उसके बाद वो क्या करेगा, क्या मतलब है? ও এখানে এসে ফর্মও ফিল আপ করবে, ও নামও দেবে আর রিজিউমও পাঠাবে, আমার তাতে অসুবিধা নেই, আমি ডিলিট করে দেব, পুরো রিপ্লাই আসবে না। আর প্লাস ওখানে ইমেল আইডি পেয়ে যাচ্ছি, মানে হচ্ছে এর সাথে আমি যদি এখন ইমেল মার্কেটিং দিয়ে দিই, এবার ওকে আমি হয়তো কোনো একটা ইমেল রিজিউমি বানানোর কোর্সের ডিটেইলস পাঠাতে পারবো, এই ডিটেইলস পাঠাতে পারবো। না, আমাদের এখানকার কোনো একটা কোর্স করলে তুমি চাকরিটা পাবে, সেটাই ও নিয়ে নেবে, কারণ আমি বুঝতে পারছি ওর নিডটা আছে, সেই ইমেল জবের জন্য নিড করছে, নিড স্কুলে পেয়ে গেলাম, একদম ঠিক। তাই गूगल के लिए एडसेंस के लिए अप्लाई करना पड़ता है, गूगल खुद से, मैं जैसे कोई साइट चल रहा है तो खुद से अपना ऐड नहीं डालता सर। ये आपका प्रॉपर्टी है, आपका घर में जाके मैं चाइनीज खा सकता हूँ क्या? आप अलाउ करोगे तब ना चाइनीज खिलाओगे? ये चाइनीज खिलाने के मतलब है ना, मैं इसमें जा रहा हूँ तो मेरे को ट्रैफिक तब मिलेगा ना वो। नहीं, एक्चुअली हम ऐसा सोच रहे थे कि गूगल हमसे अप्लाई ले कि हम आपका साइट में ऐड डालना चाहते हैं और इसके लिए आपको इतना पैसा मिलेगा, तो ऐसा कोई सिस्टम नहीं है? सिस्टम वैसा नहीं होता, सिस्टम कैसा होता देखो, क्यों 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 आपके यहाँ पे आएगा? अच्छा, ये हाइलाइट बंद कर सकते हैं? नहीं, हाइलाइट नहीं है, चलो खुले हैं पैसे जरिए, चलो गूगल का दो प्रॉपर्टी है, एक एडवर्ड्स है, एक एडसेंस है। तो जो दो बंदे बाहर गया ना, वो बोल रहा था कि ये ना पीपीसी एडवर्ड्स दोनों एक ही चीज है, एक ही चीज है, दोनों एक दूसरा समझ रहा था। ओहो ओहो, सर इसको पट्टी बढ़ाया ना, बराबर आज पे। हाँ, अभी एडवर्ड जो है, एडवर्ड्स में यहाँ पे रहता है आपका एडवर्टाइजर, जो आप लोग इसमें नहीं किया था और सीजे और यहाँ पे और समथिंग, ये यहाँ पे जो लोग रहता है उसको बोलते हैं पब्लिशर, जो पब्लिश करता है ना। गूगल बहुत
चतुरी से मतलब ये करता, मतलब चालाकी से ये करता है, कैसे एडसेंस जो है गूगल बोल रहा है कि भाई मेरा तो प्लेटफॉर्म है, मेरे पास क्या है, मेरे पास यूट्यूब है, मेरे पास जीमेल है, मेरे पास ऐसा काफी सारा है जिसमें ऐड दे सकते हैं। और इन अदर केसेस क्योंकि गूगल अथॉरिटी है, गूगल बोल रहा है कि आपका अगर एक साइट रहे तो आप वो मेरे को रेंट में दे दो, मतलब मैं परमानेंट रेंट नहीं दूंगा, मैं रिजर्व बेस आपको रेंट दूंगा। आपका जो ये वेबसाइट है वो वेबसाइट में आपका ट्रैफिक है, आप वहां पे क्या है, आप कंटेंट दे रहे हो तो आपको तो कुछ कमाना चाहिए ना, तो आप कंटेंट दोगे, ट्रैफिक आ रहा है, कमाई नहीं हो रहा तो ज्यादा दिन आप नहीं चलोगे। तो वो क्या बोल रहा है कि आप आपका साइट मेरे एडसेंस के साथ एनलिस्ट कराओ, तो क्या होगा, आप मेरे को पोजीशन दोगे कि आपका जगह पे कौन जगह पे मैं ऐड दे सकता हूँ, आप ही डिसाइड करोगे कहाँ पे ऐड दिखाना है, उसी बेस में मैं ऐड दिखाऊंगा। तो आप ही कंटेंट, आपका ही साइट रहेगा, आपका ही चीज रहेगा, मैं सिर्फ आपका कुछ पोजीशन ले लूंगा, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल ये कैसा होता है, आपका घर है, घर के ऊपर छत है, छत छत सेल हो नहीं होता है, सेल होता है ना, होने के बाद आपके यहाँ पे एक टावर लगा देता है, एड का मान लो कि एड बैनर का टावर लगा देता है यहाँ पे, तो इसके साथ एग्रीमेंट रहता है कि आइदर और तुम ये पूरा खरीद लो, और नहीं तो और भी एक एग्रीमेंट हो, जो भी ऐड यहाँ पे आएगा इसका 20% आपको देंगे, होता है कि नहीं होता, होता है मोबाइल टावर बसाना, एग्जैक्टली एक 20% যা এখানে অ্যাড আসবে যে অ্যাড আসবে যে অ্যাড লাগালে ও 20% এটা 1 লাখ টাকা হলে 20000 টাকা এই পাবে, এ হচ্ছে কমিটমেন্ট, সেম থিংস এখানে হয়। তখন কি হয়, গুগল এই অ্যাডসেন্স এর সাথে এটাকে অ্যাড করার জন্য পারমিশন দেয়। এটা আগে কি হতো, আগে ইনফ্যাক্ট 1 ঘন্টা কে আন্ডার অ্যাপ্রুভাল মিল जाता था, I'm talking about the 2007-8 2006-7 जब हम लोग एक ब्लॉग स्पॉट से ब्लॉग क्रिएट करके एक पिक्चर मेरा हीरो जैसा एक पिक्चर बनाया, कुछ नहीं दिया, सिर्फ एक पिक्चर अपलोड है और वो ब्लॉग से अप्लाई किया, एडसेंस अप्रूव्ड है, वो आपका था। नाउ दैट इज नाउ कमिंग एज ए रेस्ट्रिक्शन, की यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन लगा रखा है कि आपका 6 months का जैसा पुराना डोमेन होना चाहिए, आपका एटलीस्ट 30-40 कॉन्टेंट होना चाहिए, आपका एटलीस्ट ट्राफिक होना चाहिए, आपका क्वालिटी कॉन्टेंट होना चाहिए, ये पैरामीटर्स है। क्यों, क्योंकि मैं जैसा, आप जैसा, उन जैसा, ऐसे लाखों लोगों ने ऐसे यहाँ पे अप्लाई करके अकाउंट क्रिएट करके रखा है, सो दे हैव द प्लेंटी ऑफ पार्टनर लाइक मी ना, उनको अगर उसको अभी जो है, अभी क्या हो रहा है, अभी उनके पास इतना है तो वो थोड़ा फिल्टर करके ले रहा है कि अच्छा साइट आए, अच्छा साइट मेरे साथ ज्वाइन, इसलिए ये फिल्टरेशन है, ताकि अगर अच्छा साइट होगा, आपका अगर साइट में ट्रैफिक रहेगा तो तब ये क्या बंदा, ये बंदा आपके यहाँ पे देने के लिए राजी होगा कि नहीं, राजी होगा, इसलिए आप देख पाओगे कि एडवर्ड्स में आपको वो भी दिखा है, याद है कि आप वो वेबसाइट सिलेक्ट कर सकते हो कि आप टाइम्स ऑफ इंडिया में दोगे या जासडाल में दोगे कि इंडिया मार्ट में दोगे, आप वो वेबसाइट सिलेक्ट कर सकते थे, मैंने आपको वो भी शेयर किया था कि एडवर्स इंडिया मार्ट में एक बंदा आया था और वहाँ पे उनके साइट में ही ऐड दे सकते हैं, वहाँ पे जो कैंपेन है, ठीक है, तो वहाँ पे आप साइट भी सिलेक्ट कर सकते हो, तो आपका साइट अगर पॉपुलर है तो ये जो एडवर्टाइजर यहाँ पे ऐड देने के लिए वो इंटरेस्ट होगा, इंटरेस्टेड होगा, इसलिए ये पॉपुलैरिटी बेसिस आपको ये फिल्टरेशन करना है, नहीं तो पहले ये नहीं था, एडवर्ड्स ऐड द देम, हां এবার ও এখানে পারমিশন পেয়ে যাচ্ছে যেহেতু এ গুগলের দিয়ে, তখন এডওয়ার্ডস এর কাছে এ আসছে, এ ধরে নাও ফ্লিপকার্ট, ফ্লিপকার্ট কি চাইতা है, ফ্লিপকার্ট सीधा सीधा चाहता है कि मेरे को सेल आए, उसे और कुछ मतलब नहीं है। नाउ सेल कैसे आएगा, सेल लाने के लिए यहां पे क्या लाना पड़ेगा, ट्रैफिक, ना ट्रैफिक कैसे आएगा, आपको यहाँ पे एडवर्ड्स में एड कैंपेन क्रिएट करना पड़ेगा, अभी कैंपेन में आपको ऑप्शन दे दे रहा है कि आप सेफ सर्च लोगे, सेफ डिस्प्ले लोगे या अदर्स प्लेटफॉर्म लोगे, अभी डिस्प्ले में मेरे पास इतना वेंडर है, आपका एड जैसे दोगे मेरे पास 100 लाख मिलियंस मेरे पास एडवर्टाइजर है जिसके साइट में आपका एड दिखा सकते हैं, वहां से क्या होगा, वो आपका ऑफर देख के क्लिक होके आपका ट्रैफिक आएगा तो आपका सेल आएगा तो आपका प्रॉफिट आएगा, इसलिए फ्लिपकार्ट आपका थ्रू एडवर्ड्स आपको इसको यहाँ पे ऐड देते हैं, जैसे करके वो शाइन का अभी ऊपर ये आपका ऐड यहाँ पे आ रहा है,
कि वो ऐड दिया है और ये मेरा ये जॉब है तो उसका आएगा, तो shine.com में जाएगा तो shine.com का ब्रांडिंग होगा, shine.com में एक नया बंदा का रिज्यूमे मिलेगा तो उनका वो बिजनेस मिलेगा। एंड क्योंकि आपकी यहाँ पे वो मान लो कि आपका अपना नाम भूले गए सोना मैडम आपका यहाँ पे साइड आया है, अभी आप यहाँ पे क्लिक किया है तो जैसे क्लिक कर रहा है तो ₹5 इससे कट रहा है shine.com से यहाँ पे, तो क्योंकि ये $5 मूल को मिलता था नहीं मिलता था, अगर आपका साइड नहीं होता सोना मैडम अगर वहां पे क्लिक नहीं करते तो गूगल को ₹5 कमाई होता नहीं होता, तो गूगल की आप इन आपके साथ पहले एग्रीमेंट में है कि इसका एक परसेंटेज आपके साथ शेयर करेगा, तो वो आपको शेयर कर रहा है जो आपके एडसेंस अकाउंट में इसका 0.2212 इनकम जो दिखा रहा है उसका परसेंटेज यहाँ पे रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये है सारा कॉन्सेप्ट। नाउ आपका साइट का यहाँ पे ये जो अर्निंग हो रहा है ये अर्निंग आपका इसके पीछे मतलब यहाँ पे जीरो को हटा के इसके पीछे जीरो जितना लगाओगे, ये लगाने के लिए दो ही फंडा यहाँ पे काम होता है, एक होता है आपका कंटेंट, एक होता है आपका ट्रैफिक। कंटेंट क्लियर होना चाहिए, ट्रैफिक होना चाहिए एंड कंटेंट जबरदस्त होना चाहिए। कंटेंट का ट्रैफिक एंड कंटेंट के ऊपर ये डिपेंड होता है। इसका क्या है, इसका और फंडामेंटल दिखा देते हैं। अभी एक बंदा है यहाँ पे दो ये समझ में आ गया, इसमें क्या है भाई? बात देखो, এবার আমি চলে আসি অ্যাডসেন্সে। অ্যাডসেন্সে ইনকাম কিভাবে করে পারে এটা ভালো করে বুঝে নাও। অ্যাডসেন্সে ধরো অ্যাকাউন্ট তোমাদের অলরেডি ইউটিউবে রয়েছে প্লাস অ্যাডসেন্সে, দেখো অ্যাডসেন্সে থেকে আর্নিং করা যায় কিভাবে, আইদার সবচেয়ে খুব কুইক আর্নিং করা যায় অ্যাপের মাধ্যমে, কেন দেখবেন অ্যাপ তো রয়েছে, অ্যাপ আপনার যদি একটা অ্যাপ থাকে ডেভেলপ করেন অ্যাপে আপনার অ্যাডসেন্সের সাথে কানেক্ট করলে কি হয়, নর্মালি দেখবেন আপনি যখন একটা সাইট ওপেন করেন, এখান থেকে যদি আমি সাইট ওপেন করি তো অ্যাডগুলো আসলে আপনার অনেক সময় কি হয় কি ওটাকে হয়তো এরকম করছেন বা ক্রস করে দেন, মানে এরকম করছেন আপনার আমার মোবাইলটা হয়তো ইজ নট গুড তো কে হতো ওয়াপে ক্লিক আ জাতা হ্যায়, আর বাচ্চা লোক তো গেম জো খেলতা হ্যায় ও জেসে অ্যাড আতা উসকো হাটা সাবন কা ঘাটা দেখ ক্লিক ইজিলি অনেক সময় খুলে যায় খুলে বেসিক্যালি ইরিটেটেড দে পিপলস জেসে কি বাচ্চা লোক কা জো অ্যাপস আতা তো ওয়াপে বহুত সারা ক্লিক আতা হ্যায় एंड वहां से कमाई भी बहुत ज्यादा जबरदस्त आता है। तो एप्स का डेवलपमेंट करना है, मतलब आपको एप्स डेवलप करोगे तब पर्टिकुलर से होगा, जो जिसका होता है जैसे मेरा स्टूडेंट है जो एप डेवलपर है, एप डेवलपर रहे वो अलग एक सेक्शन है, एक सेक्शन आपके पास है वीडियो से, एक सेक्शन आपके पास है वेबसाइट से, ये तीन ऑप्शंस गूगल आपको दिए देख रहा है। वेबसाइट पे जरा कम रहा है कौन जो बोल रहा है वीडियो ऑलरेडी वेबसाइट जेटा আপনার ये प्रमोशंस ये वेबसाइट में अच्छा এখন যেটা ওকে যেটা ডাউডি সে হয় তো বলো অ্যাডওয়ার্ডস অ্যাডসেন্স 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 ভিডিও তো অ্যাক্টিভেট ছিল, ভিডিওর সাথে যখনই ওয়েবসাইট হয়ে যায় এই অ্যাপস অথবা ভিডিও মাধ্যমে অ্যাকাউন্ট পেলে এই অ্যাকাউন্টকে বলা হয় হোস্টেড অ্যাকাউন্ট, যখন এর সাথে এটা ঢুকে যায় তখন এটা হয়ে যায় ফুল অ্যাকাউন্ট। এই অ্যাকাউন্ট ওয়েবসাইটের মাধ্যমে পেলে আপনি আপনার অ্যাকাউন্ট ভিডিওতে করতে পারেন, অ্যাপসও করতে পারেন, ব্লগেও করতে পারেন, ব্লগেও করতে পারেন, এনি থার্ড পার্টি সাইটে করতে পারেন, কিন্তু যদি ভিডিওতে পান শুধু ভিডিওতে দেখাবে, অ্যাপসে পেলে শুধু অ্যাপসে আপনার অ্যাড দেখাবে ওয়েবসাইটে দেখাবে না, একজনের ভিডিও নেই অ্যাপ নেই ওয়েবসাইটের মাধ্যমে, ওর ওয়েবসাইটটা খুব ভালো, একটা নিউজের ওয়েবসাইট বানিয়েছে নিউজ রিলেটেড সাইট বানায়া আর উসমে ও বহুত সারা নিউজ এভরিডে আপডেট কর রহা হ্যায় তো ট্রাফিক জাহির বাত হ্যায় কি ট্রাফিক বহুত জলদি জলদি আ জায়েগা, নিউজ জো চল রহা হ্যায় চাহে ও ডোমেস্টিক হিন্দি কা নিউজ পেপার হো নিউজ সাইট হো চাহে ও বাঙ্গালি হো। আর এক চিজ আছে জেসে কি ইংলিশ কা নিউজ হাম লোগ পড়তে হোতে उसको हम लोग अपना भाषा में हिंदी पे केवल हिंदी पे लिखे जैसे कि एसएमएस करते हैं उस भाषा में लिख के अगर हम भेजे तो क्या कॉपी कंटेंट आएगा, बराबर करने से ये खुद का लैंग्वेज दोगे तो नहीं आएगा, क्योंकि सर जैसे कि वो पढ़ा होता है इंग्लिश में आपने लिखा अगर उसको ट्रांसलेटर यूज करते हो तब वो हो सकता है, बट आप अगर खुद
मतलब उसको थोड़ा ट्रांसलेट करने हिंदी पे अपने लैंग्वेज पे तब दिक्कत नहीं। ट्रैफिक आएगा तब क्या होगा, यहाँ पे जैसे ट्रैफिक आएगा देन इन दैट केसेस बेसिकली आपका ये फुल अकाउंट मिलना आपका यहाँ पे अप्रूव होने का चांसेस ज्यादा है। नाउ मेरा स्टूडेंट है जिसके साथ मैंने एक्सपेरिमेंट किया था, इसका शॉर्टकट प्रोसेस भी है। एक तो आपका जो साइट है वो आपका 30-40 ये दिखाया, और एक टेक्निक्स मैंने उनको अप्लाई किया था जो एक हफ्ता में उनको मिले थे अप्रूव हुआ था। उसका टेक्निक जो है ड्रॉप्ड डोमेन बोल के कुछ होता है, ड्रॉप्ड डोमेन साइट, ड्रॉप्ड डोमेन बोल के एक टेक्निक है जो साइट मतलब रिन्यू नहीं करते हैं, ड्रॉप्ड हो जाता है। तो वो डोमेन को खरीद के वहां पे कंटेंट डाल दिया था 30-40 एंड इमीडिएट सोशल मीडिया सोशल बुक मार्किंग वो रैंडम पे एक हफ्ता में बहुत पॉपुलर हो जाता है जो रिन्यू नहीं करते हैं। जैसे कोई यूज करे नहीं डीएक्टिवेट हो पड़े আছে সেটাতে আবার ও অ্যাক্টিভেট করে দিয়েছে जैसे कि मेरा एक साल का हमको मिला हुआ डेटा फरवरी तक मेरा एक साल खत्म हो गया, उसके बाद उसको फिर से रिन्यू नहीं करवाया तो वो मेरा वेबसाइट खुलेगा नहीं, तो जो दूसरा बंदा बैठा हुआ है वो खरीद सकता है, खरीद सकता है, इसलिए वेबसाइट खत्म होने से पहले एक महीना पहले ही हमको रिन्यू में फिर से वही पैसा लगता है। दोनों का लाएगा तो ड्रॉप डोमेन है, तो ये खरीद के वो करने से क्योंकि उसका ऑलरेडी पुराना है तो उसका वो टाइमिंग जो है 6 महीने वेट करना वो नहीं पड़ रहा है, कंटेंट दे दिया और ट्रैफिक है तो आपका वो इमीडिएट हो जाता, मतलब एक हफ्ते के अंदर वो अप्रूवल मिल गया था। छोड़ो तो आपका वो साइड से अभी कंटेंट और ट्रैफिक हो जाएगा। अभी यहाँ पे मान लो सुमन का है, सुमन भी आज सुना है, गुड्डू भी सुना है और सोना मैम भी सुना है, आज सुन लिया सारा। सो एवरीवन आर वेरी मोटिवेटेड, वेरी एनर्जेटिक, बहुत काम करेगा, साइट में काम कर रहा है, बहुत अच्छा खासा काम कर रहा है, सब काम कर रहा है। तीनों का अर्निंग अगर मैं बोलता हूँ कि आप टाइम इन्वेस्टमेंट कंटेंट इन्वेस्टमेंट सारा सेम है, मतलब उन्होंने भी 10 कंटेंट मतलब 100 कंटेंट दिया, ये भी 100 कंटेंट, ये भी सोशल मीडिया में शेयर सब सेम, पर तीनों का कमाई डिफरेंट होता है। क्यों? कमाई अर्निंग डिपेंड्स ऑन मतलब इसका अर्निंग एडसेंस का अर्निंग डिपेंड्स ऑन द सम पैरामीटर्स। क्या पैरामीटर्स? एक तो है आपका डायरेक्ट जो होता है वेबसाइट का कॉन्टेंट, और डिवाइड बाय अगर ये फिनेंस रिलेटेड होगा, लोन रिलेटेड होगा, क्रेडिट कार्ड रिलेटेड होगा, एजुकेशन रिलेटेड होगा, लॉ रिलेटेड होगा, ये इससे मोर देन 50% ज्यादा मतलब प्रॉफिटेबल है, माने एगुलोर থেকে বেশি এই উপরেরটা না এটা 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 ডিমান্ড বেশি 50% ডিমান্ড বেশি কোর্স বাই এগুলো ডিমান্ড কম মানে লো ওকে এটা ডিমান্ড বেশি আমি হ্যাঁ সেটাই বলছি এডুকেশনস মানে নিড বেস বলে না এগুলো তো নিড সবগুলো ডেটিং এর নিড নেই স্পোর্টস এর নিড নেই তো ওগুলো বেশি ফিনান্সিয়াল ব্যাপারটা হ্যাঁ ফিনান্সিয়াল লোন ল এডুকেশনস ইয়ে ज्यादा आपको प्रॉफिटेबल कंटेंट होता है। क्यों? क्योंकि फिनेंशियल और लोन और एडुकेशन के जो एडवर्टाइजर है जो इसमें यहाँ पे जो ये बंदा जो है ये बंदा एड के लिए ज्यादा इन्वेस्ट करता है तो जाहिर बात है कि ज्यादा वैल्यूएबल एड आपका इस साइट में डिस्प्ले होगा और एक क्लिक यहाँ पे आया और एक क्लिक यहाँ पे आएगा तो इसका वैल्यू ज्यादा आपको परसेंटेज मिलेगा। कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है?
ये एक समझ बोल दिया। और कंटेंट सेकेंड जो होता है वो है ट्रैफिक। ट्रैफिक क्या, ट्रैफिक मान लो कि दो कंडीशन है। एक कंडीशन है मान लो कि इसका साइड में ट्रैफिक है, देखो बहुत बहुत मतलब ये है 10K per month, इसका साइड में 100K per month, इसके साइड में 1000K per month दिखा रहा है जो तो सोशल मीडिया बोल से जो तो एकाने क्लिक 100 क्लिक, ये भी 100 क्लिक, ये भी 100 क्लिक। मेरा में ज्यादा सोना में के मेम में ज्यादा होगा, सोना में 100 में 100 क्लिक मेरा ना 100 के मतलब 100 के मतलब है कि आपका लाख, 1 लाख मायने में 1 लाख आ रहा है इसका, 10 लाख आ रहा है। 10 लाख जो विजिटर जो साइट है वहां पे ज्यादा मतलब ज्यादा दामी, मतलब हिंदी तक ही बोले दामी के मैंने ज्यादा महंगा ऐड आपका साइट में आएगा। कंटेंट अगर महंगा ऐड और ट्रैफिक जिसके पास ज्यादा है उसका ज्यादा। फॉर एग्जांपल मेरा साइट में जो ऐड चल रहा है और आनंद बाजार पत्रिका का जो साइट में ऐड चल रहा है, आनंद बाजार साइट में ऐड फर्स्ट पेज में आने के लिए आपको 100 से ज्यादा बीट करना पड़ता है। आप लोगों को दिखाया था साथ, ये दिखा रहा था, तो यहाँ पे आपको 5 करने से यहाँ पे ऐड दिखेगा, ठीक है। और ट्रैफिक के लिए ट्रैफिक क्या है, गूगल वो मॉनिटर करता है, ज्यादा ट्रैफिक होने के कारण ज्यादा पॉपुलरिटी है, वो भी देना चाहता है, मैं भी देना चाहता, आप भी देना चाहता, तो इस साइड में तो पॉपुलरिटी नहीं हुआ, Everyone's are not looking for that. तो ये दोनों के ऊपर डिपेंड होता है, ट्रैफिक एंड दिस वंस। और एक सेक्शन आता है जो माइनर होता है वो है पोजिशनिंग। पोजिशनिंग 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 का मतलब क्या, आप ऐड का जगह कहां पे रखें। जब कोई भी एक अकाउंट ओपन करता है ना, टॉपर पोर्शन जो रहता है वहां पे अगर ऐड का जगह है उसमें ज्यादा पैसे का फिट रहेगा, लोअर पोर्शन में फुटर में ऐड का जगह रखे हैं तो वहां पे छोटा आएगा। साइड दिए हैं साइड बार, ऐसा हो सकता है कि जो कंटेंट डाले उस कंटेंट के बीच में ऊपर में, हां ऊपर में देने से अच्छा है, वो एचटीएमएल कोड के अंदर जाकर उस कंटेंट के बीच में कोड बैठाना पड़ेगा, ऐसे तो नॉर्मली हम नहीं बैठा सकते। तो कंटेंट के बीच में बैठा सकते हैं, बता सकता हूं आपसे साइट के ऊपर में जैसा बोले वो कैसे पॉसिबल है, वो कहां से, वो तो पोजीशन अगर है आपका टेम्पलेट अगर अलाउ कर रहा तब कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे। टेम्पलेट के लिए बहुत सारा थीम आता है, देखना होगा ऐड देने का, तो साइड लोअर में कर सकते हैं जैसे आपका थीम अलाउ करेगा वैसे। तो पोजीशनिंग के ऊपर डिपेंड होता है। और एक होता है हम लोग बोलते हैं कि आपको एक ऐड रहेगा, तो मान लो कि पोजीशनिंग अगर 300 कर रहे हो तो 2 रुपया का भी आ रहा है, 3 रुपया का भी आ रहा है, 1 रुपया के भी आ रहा है ऐड। अगर वो एक ही पोजीशन दोगे तो ज्यादा जो हाईएस्ट प्राइस उसका आएगा, तो क्लिक का वैल्यू ज्यादा मिलता है। मतलब अभी जो आपको दिखा रहा है कि 300-300 ऐड ही नहीं दे रहे, बाद में बोलेंगे कि वो जब ज्यादा पॉपुलर होगा 1-2 रखने के लिए। बहुत सारा साइट पर ऐसा देखें जब खोलते हैं दुनिया भर का ऐड, यहाँ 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 बहुत सारा है, उसका ज्यादा फायदा नहीं है। मतलब वो ऐड दिखाते हैं बट वो ज्यादा प्रॉफिटेबल क्लिक नहीं होता है। লিখছি যেগুলো ব্লগের মধ্যেই যাচ্ছে, তাই তো। এবার ধরুন নিউজ বলে একটা সেকশন আছে, সেখানে আমি কিছু নিউজ মানে আপডেট দিতে চাই, সেটা কোথায় লিখবো, যে অ্যাড নিউ করে তো সেই অ্যাড নিউ দিয়ে করবেন, ক্যাটাগরিটা নিউজ বানাবেন, তাহলে ওই নিউজের আন্ডারে চলে যাবে। আচ্ছা আচ্ছা একদম।
सर ये पॉइंट देख लीजिए, ये ट्यूसडे को करेंगे। सर चलो वीडियो प्रमोशन की आज क्या होने बोलो, इधर ना आए नहीं तो ये तो आप राइट क्लिक करके और दिखा सर, बहुत मस्त मजा आया था प्रॉपर्टीज में जाके उसमें लाइव से ये सब जो है सर, वेबसाइट कन्वर्सेशन रेट ऑप्टिमाइजेशन, ऑनलाइन वीडियो एडवर्टाइजमेंट, ऑनलाइन वीडियो एडवर्टाइजमेंट ऑलरेडी आपका हो गया, मतलब इसमें क्या चाहिए पीपीसी में, अच्छा वही वाला है सर। एंड रेजिस्ट्रेशन बेसिकली YouTube का पॉलिसीज की एड का जो वीडियोस जो है वो वीडियोस ऐसा नहीं होना, पॉर्न नहीं होना है, कोई एडल्ट कोई ये नहीं होना है, होता है बाबा बहुत सारा है अभी इस देखो हम लोग यहाँ पे ना जो इंडिया, मैं गारंटी देता हूँ कि प्रोवाइडर के ऐसा करके बैठना नहीं पड़ता, मेरे को ऐसे बैठना नहीं पड़ता भाई, जो नॉलेज मेरा है ना उसमें ऐसे बैठना नहीं पड़ेगा, ये हम लोग खराब कर रहे हैं। अभी देखना पूरा नंगा नंगा पिक्चर्स लगा के वो एड दे रहे, मतलब वो वीडियोस ये कर रहा है, वीडियोस के अंदर में शायद कुछ नहीं है, मतलब कुछ नहीं, बट वो एड्स ने हुआ है तो रोचे तो মানে ওপরটা ছবিটা দেখলে মনে হবে ভিতরে অনেক কিছু আছে কিন্তু কিছু এবার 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 সেখানে কি হচ্ছে কি এতে এতে কি হচ্ছে ইউজার এক্সপেরিয়েন্স খারাপ হচ্ছে, तब इसके ऊपर भी रेस्ट्रिक्शन आ जाएगा। इमेज मैं बोल रहा हूँ आज से एक साल की बात भी आप देखोगे यूट्यूब में वीडियोस थंबनेल देने के लिए परमिशन लेना पड़ेगा, मतलब थंबनेल भी आपका रेस्ट्रिक्टेड हो जाएगा, थंबनेल में भी आप कॉपीराइट मार सकते हैं, थंबनेल में कैसा हो जाएगा वो जो कस्टम ऑप्शन था ना वो हटा दिया जाएगा, मे बी हटा दिया जाएगा, मे बी वो थंबनेल जो है वो रेस्ट्रिक्शन के लिए, आप देखना नौकरी में आप पिक्चर देते हो तो वो होल्ड में रखता है कि पिक्चर वेरीफाइड होकर तब वो देखा, वो हो सकता है। थर्ड वो हो सकता है कि थंबनेल थंबनेल बेसिकली अगर कोई कॉपी थंबनेल के ऊपर स्ट्राइक मार सकता है, अभी तो थंबनेल में स्ट्राइक नहीं मार रहा है, थंबनेल अगर मैं स्ट्राइक मार रहा हूं वो चीज की अलग रहता है, थंबनेल खोलते हैं वीडियो कुछ और रहता है। हां सेटिंग তার মধ্যে লেখাগুলো চলে আসবে।